वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और वेलकम टू माय चैनल। अगर आप नया है तो सब्सक्राइब कीजिए। आज हम लोग घूमने जा रहा है। हम लोग का 23rd यूथ एंडेवर डे है। सो वी आर गोइंग ऑन हाइकिंग। हाइकिंग है ना? हाइकिंग आउट। से हाय। Hello, welcome to our vlog. Please like and subscribe and share. Okay? If you not share, I not share. हमारा साथ सामान जा रहा है। Let's start the journey. Bye bye. Let's go. वो हम सब प्रार्थना करेंगे मेरा टोपी ना उड़ जाए। सब सामान लोग तुरुंग थरंग हो रहा है। My money doesn't wiggle. It falls. Wiggle. Can you see my face? I don't know. ये है हमारा डेस्टिनेशन। वेलकम टू पिकनिक कम टूरिस्ट लॉज। Hi. दिस इज माई सेकेंड विजिट और थोड़ा चेंज हो गया है। ठीक है, हम लोग आज इधर में थोड़ा रिक्रिएशन कम फेलोशिप इन नेचर। एंड दिस इज अबू भाई, उसका भी चैनल है, आप सब्सक्राइब कर दीजिए। अबू कमबीर ना। चलो मैचिंग Gore में कलर चश्मा पूरा उड़ रहे। हम कल रात इतना पेपर से मेहनत से ये करके रखा था, कर्ल किया था। अभी क्या हुआ है? ये तो हेयर स्प्रे नहीं डाला है, पूरा सीधा होने वाले। दिस इज आवर हट। इधर में हम लोग रेस्टिंग करेगा, खाएगा पिएगा। अभी लेकिन पानी बहुत कम हो गया तो ग्रुप डिवाइड एंड येलो ग्रुप। और ये है ब्लू ग्रुप। हम लोग पार्टी है ना? पार्टी येलो टीम। हाँ क्या हुआ है बोलो। ग्रुप में ओके, नो रिएक्शन चैलेंज। हम तो खाता नहीं है सच में। मेरा आंख से आंसू निकलने वाला है। टीम कैप्टन अबू भाई, मेरा ओपोनेंट का कैप्टन येलो कैप्टन। चलो आओ मेरे भाई लोग, सबको फाड़ डालेंगे। आज सबके होश उड़ा देंगे। ब्लू को हम रेड बना देंगे। ऐसे गेम स्टार्ट हो गया। नेक्स्ट
गया गेम्स एंड स्पोर्ट, अभी नहाने जाएगा। हम ये क्यों पहना है बोलने से, मेरा शॉर्ट जो कुछ ज़्यादा ही शॉर्ट है, शॉर्ट जो बहुत शॉर्ट है, इसलिए हम ऊपर में फ्रॉक लगाया है। ओह हैंगिंग ब्रिज, पहले नहीं था हैंगिंग ब्रिज। वाह झरना सुंदर लग रहा है। हम लोग ऊपर वाला में जाएगा। ये भी स्पॉट है। I mean, यहाँ में ऐसा है, मतलब आप लोग आने से जगह जगह का बुकिंग करना पड़ता है। हम लोग वो जगह का हम लोग बुकिंग किया है। फिर ये लोग ये जगह को एक पर्टिकुलर जगह को आप बुकिंग कर सकते हैं। ये वाला जगह के लिए पर डे में 2000 है। ये रास्ता तो पूरा बन गया, तो पहले ऐसा नहीं था। हम लोग इतना तकलीफ से क्लाइंबिंग करके जाना पड़ रहा था। अरे कहाँ में, यहाँ में करेगा। चलो चलो ऐसा वाला चलो नहाने देगा। चलो, and we are on our spot. छोटा सा स्ट्रीम है ये, और उधर में बड़ा वाला। अरे मेरे कान में अभी निकला है पानी गर्म वाला। कैसा लगा है तुमको आके इधर? अच्छा लगा। बंची मारने का भी अलग चार्जेस है, हंटिंग का भी अलग चार्जेस है। Lunch time. Lunch time. Oh my god, so many items. What? अब तू कौन सी पोजीशन में खाना खा रही है? मेरा कमर दर्द है ना, ये स्टाइल का मामला है। Oh my god, disgusting अबू, so disgusting man। मुंह पे डाल रहे और आ रहे पीछे से। लाइफ साइकिल, फूड साइकिल, eat and fart। ये नहीं था ना वापस। No man, अबू please don't try। तुम और पुश मत करो। Something else will come out। मेरा भाई दोनों मुर्गी मेरा तो शुरू ही नहीं हुआ। हाय बलून था। अभी हम लोग फिर से वापस गेम खेलेगा। पता नहीं क्या गेम है, जो गेम इंस्ट्रक्टर लोग बोलेगा वही खेलना पड़ेगा हमें। I am the game instructor। Pink, pink। I all pink। Pink। Ready?
पूरा दर्द हो रहा है। हम तो वॉलीबॉल खेल के एंजॉय किए ना, पूरा हाथ भी फुला दिया, पूरा हाथ Hallelujah. God is good. all the time. All the time. God is good. Then honor, Glory and power be unto the ancient of days. from every nation. From every nation, all of creation. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Worship His holy name. आप क्रिश्चियन हो सकता है बट आप चर्च एक्टिविटी में इतना इन्वॉल्व नहीं हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है। सो 2 Corinthians 5:17 Therefore if anyone is in Christ he is a new creation। क्या था एक्शन? Therefore, if anyone is in Christ, he's a new creation. The old has passed away, behold, the new has come. 2 Corinthians 5:17. 2 Corinthians 5:17. 2 Corinthians 5:17. If you are making Jesus or God as your best friend, तो आपका अंदर में जो रॉन्ग हैबिट्स है, कैरेक्टर्स है, बिहेवियर्स है, जो दूसरों को तकलीफ देता है, उसको आप दूर कर देगा। जैसे कि जीसस को अगर बोलने से जब बहुत इंसल्ट किया था, हम लोग में से बहुत कम लोग होगा कि जो इंसल्ट को सह सकता है, ठीक है। बट जीसस जो है बहुत ऐसा था कि उनको कितना इंसल्ट किया था वाइल लाइक क्रॉस को ले जाते टाइम में, इवन ऑन द क्रॉस बहुत इंसल्ट किया था उनको। बट जीसस टुक एवरीथिंग वेरी हम्बली, सब चीज को जेंटली हम्बली उसको लिया। एंड ही क्यों लिया हम्बली एंड जेंटली वो सारे टॉर्चर्स को, इंसल्ट को? बिकॉज ही वांटेड टू फुलफिल गॉड का जो प्लान था, ठीक है। सो बीइंग अ क्रिश्चियन यूथ, एवरी वन ऑफ अस हैज डिफरेंट पर्पस इन आईज ऑफ गॉड, ठीक है। Some are made to dance, some are made to sing, some are made to be the listener, some are made to be cook, some are made to be swimmer, ठीक है। तो ऐसा सबको गॉड जो है अलग अलग पर्पस से to fulfill His own plan in our life, तो उसके लिए दिया है। तो उसको हम लोग जीसस जैसा हर इंसल्ट को, हर टॉर्चर को प्यार से सहा है। We need to learn that। तो एक वो आगे भी ऐसे ही मिलके हम लोग सेलिब्रेशन के साथ में गॉड का साथ फेलोशिप बैठेंगे ना, ठीक है। चलिए सब लोग मिलके प्रार्थना करते हैं। वी विल कंक्लूड आवर फेलोशिप विद लॉर्ड्स प्रेयर। चलिए प्रार्थना करते हैं। Au gadatolodon po huluk ab, nog dariko emile koi alnaka, nog lapunam hamdo, au gadatoloninam harkalam, gadagat sono muliko minto, muluglohem dasam solo mulam jitro, mulam nimur ni asakam mulai apajinam harkalam, muluk nimur kunamam mulam apatutu, mulam okayaka madachimab, Mabe mulam almando ako ke mulam yulintuko nog lapuna atore yuname nervachitam gotroknika. Amen. Bye bye.